मैं भी मौजूद हूँ भारत के सबसे खतरनाक राज्य कर्नाटक के जंगलों में। और ये पौधे को आप देख पा रहे हैं, यानी ये पौधा काफी जहरीला होता है और इसको फल भी होते हैं। ये देखिए आप, इसको फल समझकर खाने की गलती बिल्कुल भी ना कीजिए। देखिए इसमें से एक रासायनिक दूध निकलता है। अगर ये दूध अब अगर आपके आंख में गया तो आपकी आंख भी जा सकती है। और ये पौधे को कर्नाटक में क्या कहते हैं मुझे तो पता नहीं, लेकिन इसके दूध का प्राचीन काल से इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर आपके पास फोड़े दुम्बल अगर तो आपके फोड़े दुम्बल पिघलाने के काम आता है ये। चलिए इसे यहीं छोड़ देता हूँ, काफी जहरीला है ये।